हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो को देखने वाले सभी भाई बहनों को मेरी नमस्ते। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके अगर खांसी आ रही है, जुकाम है, नज़ला है, तो आप इस वीडियो को देखकर अपने घर पर इलाज कर सकते हैं। नुस्खा इस प्रकार है कि आप त्रिफला चूर्ण लें, सौंठ चूर्ण लें, काली मिर्च का चूर्ण लें और छोटी पीपल का चूर्ण लें। अगर चूर्ण ना हो तो साबित लेकर के उसको कूट पीस कर चूर्ण बना लें और त्रिफला चूर्ण के साथ इसको मिश्रित कर एक शीशी में सुरक्षित रख लें। सुबह, दोपहर, शाम एक चम्मच आपको शहद के साथ लेना है। आपको खांसी में सर्दियाँ फ़ायदा करेगा, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। नुस्खा नंबर 2 इस प्रकार है कि केले के सूखे पत्ते 50 ग्राम लें, पीपल के सूखे पत्ते 50 ग्राम लें, दोनों को जलाकर राख बनाएं यानी भस्म बना लें। इस भस्म को एक सुरक्षित शीशी में रख लें। इसके बाद सुबह, दोपहर, शाम शहद के साथ एक चम्मच दिन में 3 बार लेना है। इसके बाद आपको 1 घंटे तक पानी बिल्कुल नहीं पीना है। आपको खांसी में सर्दी या फ़ायदा मिलेगा। आप इसका घर पर ही लाभ उठा सकते हैं। साथियों, यह वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट कर मुझे बताएं कि अगली वीडियो में अगर आपको किसी बीमारी के बारे में समाधान लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं। धन्यवाद। नमस्ते।